लीवोसिट्राजिन लीवोसिट्राजिन एक एंटीहिस्टामिन नामक दवाओं के समूह से संबंध रखती है। यह एक एंटी एलर्जिक दवा होती है, मतलब कि इसे किसी प्रकार की एलर्जी में उपयोग किया जा सकता है। इसके कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे कि सिर दर्द, पेट दर्द या जी मचलाना आदि। डोजेज इसके डोजेज को अपने डॉक्टर के अनुसार लें या फिर एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम को ले सकते हैं।